Chungthang, the most ravaged town in the Sikkim floods, was finally reconnected with the rest of the state after the construction of a bamboo bridge to transfer the stranded people. The bamboo bridge was laid by citizens in coordination with Indo-Tibetan Border Police, Indian Army personnel, Indian Reserve Battalion and Sikkim Police, with Lachen Mangan MLA Samdub Lepcha overseeing the restoration of connectivity. Meanwhile, Chungthang residents blamed the absence of the National Disaster Relief Force in the restoration of connectivity, with the NDRF reaching Chungthang on October 7th, with their relief work beginning only on Sunday. As per locals, the massive destruction was caused due to the block created by the Teesta Urja Stage 3 dam, which the majority of Chungthang residents argued was not opened on time. The identity of Chungthang, Chungthang my identity is, no? Gone. It's totally gone or vanished, isn't it? Anta, you're a dam de kata. So we say no to dam. Agar ajay you reach the dam bano ne, amcha hamro sab jagha kinu ghar kinu pai lanu hamro compensate hamro gardinu dam de banau chha jesuko banam banas, isn't it? So we say no to dam. Jun chha jungle le police ko thik chha lachen le diera dien diera lachen dien diera amcha Chungthang ma je sab chuk bas sida ba lepcha lata sida bas diyo okay na ek du jana ko thyo profit ले बेनिफिटले गर्दा हो. सो नाउ अब डेम हामी बफरै छ, अब डेम बनाउने चाहिँ हामी चाहिँ बम्फक पत्तर निस्किन्छ है, हामी काटा मार गरिदिन्छ. नो वान इज टु ब्लेम, ये डेम छ आर टु बी डेट लास्ट, नो टु नो मोर डेम यहाँ चाहिँ बनाउने अब हो. Along with locals, over 150 people from states like Himachal Pradesh, Jharkhand, Uttar Pradesh, Bihar, Orissa and several others who had come to Chungthang before the disaster struck were also stranded. On Sunday, stranded residents, migrant workers and tourists from Chungthang, Lachung and Lachen were rescued, while some migrant workers from non-motorable areas of Kateng, Munshisthang and Muguthang reached Chungthang after hiking for 2 days. Thanks to the Gurdwara in Chungthang that housed several stranded residents and migrant workers. Speaking to East Mojo, Niranjan, a resident of New Delhi who had reached Chungthang the day the flood hit, shared what transpired on the fateful night. नीचे कैंप था पहले, जहाँ पे अभी टूट गया था, कुछ नहीं बचा है. तो कैंप था वहाँ पे, सिग्नल में काम करने के लिए आया था, एक डिवाइस इंस्टॉल एंड कमीशनिंग के लिए आया था. तो एक दिन के लिए आया था, जिस दिन फ्लड आया था उसके दिन में आया था, रात को फ्लड आ गया उसके दिन में ही आया था. और मैं काम करके, मेरा 3:30 बजे काम खत्म हो गया, बट मैं निकल नहीं पाया जस्ट बिकॉज की यहाँ से गाड़ी मिलती नहीं है. तब सुबह में मिलती है, उसके बाद मिलती नहीं है, तो मैं निकल नहीं पाया. उसके बाद होटल प्रेमा में मैं रुक गया था. होटल प्रेमा में रुकने के बाद जब 12:30 बजे के आसपास सब निकल गया था, मैं अकेला फंस गया था. चारों तरफ पानी, बिल्डिंग तिनके की तरह ये सब टूट रहा था, ये सब सामने देख रहा था. जैसा लग रहा था कि मैं मौत को एकदम सामने से देख रहा हूँ, ठीक है. और मुझे लग रहा था बस थोड़ी देर में मैं भी इसी में बहते हुए नजर आऊँगा. बट किसी तरह मेरा मोबाइल जो है वो फुल चार्ज था, उसकी टॉर्च से किस तरह देखते देखते जो है पता लगा कि कहाँ से निकलना है. अपने आप को रेस्क्यू करने के लिए जैसे केबल होता है ये सब जुगाड़ करने लगा, कुछ केबल मिल जाए, कुछ लकड़ियाँ, कुछ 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 ऐसा सहारा मिल जाए जिससे मैं निकल जाऊँ. उसके बाद किसी तरह मैं निकला, फर्स्ट फ्लोर से कूद के निकला. और वो दलदल से ना फिर किसी तरह से निकला. निकलने के बाद फिर मैं रेस्क्यू हुआ हूँ. उसके बाद अभी मैं ठीक है, मैं सेफ हूँ यहाँ पे गुरुद्वारा में. उसके बाद आ गया, अभी सबका सेवा वेवा कर रहा हूँ. मैं अपनी फैमिली और मैं चूँकि ऑफिशियल काम से आया था, तो मैं अपने कलीग को भी बोलना चाहूँगा कि मेरी साहब मैं ठीक हूँ यहाँ पे ना, मैं ठीक हूँ और यहाँ पे गुरुद्वारा में अपना सेवा वगैरह कर रहा हूँ. इस रात जो हादसा हुआ, उस रात तो हम लोग सारे यहाँ से शिफ्ट हो गए, आगे पहाड़ की तरफ चले गए या भूख चले गए. नेक्स्ट डे हम लोग 4 तारीख को फिर चुंगथांग में आए, लेकिन 4 तारीख को हम लोगों ने यहाँ खाना वगैरह बनाया, लोगों को खिलाया, लेकिन उस रात फिर हम लोग यहाँ रात में गए, फिर ऊपर चले गए. 5 तारीख से फिर लगातार कुछ लोग यहाँ रह रहे हैं, जिनके घर टूट गए उनको घर के लिए हमने एक एक रूम अलॉट कर दिया है उनके फैमिली को. और लंगर कंटिन्यू 1500-2000 आदमी का सारा दिन लंगर, 11 बजे हम लोग लंगर स्टार्ट कर देते हैं और रात तक चलता है. और उसके बाद जिनके घर नहीं बचे हैं उनको एक एक रूम दे के हम लोगों ने रूम अलॉट करके उनको चाबी दे दिया है यहाँ पर, और हम लोग अपना इधर लंगर सबके लिए चला रहे हैं. सर ऐसे मतलब कितने कमरे हैं आपके यहाँ? हमारे पास 200 लोग रहने का है, तो 200 लोग से ज़्यादा हम लोग उनको अभी एकोमोडेट कर रहे हैं. और एक कमरे में कितने कितने लोग रह रहे हैं? 10 भी डाले हैं, जो फैमिली मेंबर हैं उनको हमने एक एक रूम लॉट किया, अपनी एक एक फैमिली लेके रह रहे हैं. सर और राशन? राशन हमारे पास गुरुद्वारे में जो स्टॉक था वही चल रहा है. और अभी फिलहाल जो हमने अभी IRP के जवान जो भी हैं वो यहाँ पे शेल्टर दिया हुआ है, सबका लंगर हम लोग एक जगह गुरुद्वारे में कर रहे हैं. Efforts are underway to construct a Bailey Bridge, which authorities claim will be completed by October 9.
Officials of the Border Road Organization on Sunday established the first composite foot crossing over the Teesta River at Chungthang, facilitating the rescue of 50 stranded tourists from disaster-affected Lachen Valley. Don't forget to like, share and subscribe to East Mojo. For any queries, put them down in the comments section below and press on the bell icon for notifications.